नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। बार बार सूखी खांसी होने पर गले में खराश हो सकती है, यहाँ तक कि दमा की शिकायत भी हो सकती है। इस समस्या से बचने के लिए वैसे तो बाज़ार में कई प्रकार की दवाइयाँ मिल जाती है, लेकिन ज़्यादातर दवाइयों का इस्तेमाल करने पर भी खांसी बनी रहती है या कुछ दिन ठीक होने के बाद फिर से उभर आती है। लेकिन आयुर्वेद में कुछ ऐसी औषधियाँ बताई गई हैं जिनका सेवन करने से सूखी खांसी और दमा जैसी बीमारी से छुटकारा मिल जाता है। अदरक के आयुर्वेद में ढेर सारे ब्राह्मण नुस्खे बताए गए हैं, जिनका उपयोग करके कई प्रकार की बीमारियों से छुटकारा पाया जा सकता है। सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी होने पर एक छोटा टुकड़ा अदरक गुड़ के साथ मिलाकर मुंह के अंदर रखने पर धीरे धीरे चबाएं। इस उपाय को 1 से 2 दिनों तक करें और 100% सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों ही दूर हो जाएगी।